شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وقال الله تعالى يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار وقال الله تعالى وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وقال الله تعالى من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها محترم بزرگان دین میرے عزیز نوجوان ساتھیوں اور چھوٹے بھائیوں پردے میں بیٹھی خواتین اسلام تمام قسم کی مدحو ثنا بڑائی کبریائی اس اکیلے اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ساری کائنات کو اکیلے تنہا پیدا کیا اس اللہ رب العالمین کا ہم جتنا بھی شکر بجا لائیں بہت کم ہے اس اللہ رب العالمین کی تعریف ہم جتنی بھی بیان کریں بہت کم ہے ساتوں زمینوں بلکہ زمین کو یہ زمین کے اندر موجود درختوں کو قلم بنا لیں اور سمندروں کو انک بنا لیں ساتھ نے اس سے دگنی ہو جائے پورا کا پورا اللہ کی تعریف میں لکھنے میں لگائیں اللہ رب العالمین کی تعریف باقی رہ جائے گی ما نفذت کلمات اللہ اللہ رب العالمین کے بارے میں قرآن اعلان کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی تعریف کبھی ختم نہیں ہوتی میرے دینی بھائیوں اس اللہ رب العالمین کا ہم پر اس بات پر شکر ہے کہ اس نے ہمیں اسلام کی دولت سے مالا مال کیا اور پچھلے رمضان کو گزرے ہمارے کچھ دن دو ہفتے گزر گئے ہم لوگوں کو رمضان المبارک کے اعمال کے اوپر فکر کرنی چاہیے دعائیں کرنی چاہیے کہ اللہ ہمارے ان تمام اعمال کو ان تمام نیکیوں کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے آمین یا رب العالمین میرے دینی بھائیو آج میں آپ لوگوں کے سامنے جمعہ کا جو خطبہ دینے کھڑا ہوں جو باتیں میں آپ کے سامنے لے کر کھڑا ہوں وہ ہے گرمی کی جو دن ہیں ہمارے ان دنوں میں ہمارے کیا کام بنتے ہیں اور کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں عام طور پر دیکھنے کو ملتا ہے کہ گرمی کا موسم جب بھی آتا ہے تو بہت سارے لوگ چھٹیوں میں گزارتے ہیں خاص طور سے اسکول کی چھٹی ہو جاتی ہے تو گورنمنٹ بھی بہت سارے اپنے امپلائیز کو چھٹی دے دیتے ہیں تو ایک عجیب ماحول ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے گرمی کے موسم میں ہم کیا سیکھیں کیا سبق ہمارے کو ملتا ہے گرما کا موسم کیا پیغام ہمیں دیتا ہے تو سب سے پہلی بات ہم یہ یاد رکھیں یہ سنیں کہ پورا کائنات کا نظام اللہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہے اللہ اپنی مرضی چلاتا ہے یہ سورج ہمارے سے اربا کروڑ لاکھوں کی دوری پر رہنے کے باوجود سائنس کا یہ کہنا کہ وہ سورج کبھی قریب آتا ہے سائنس کو ہم نہیں مانتے اگر ہے بات سچی تو ہم
उसको साइड में रखेंगे, सबसे पहले हमारा ईमान ये कहता है कि अल्लाह और उसके रसूल की बात सुने। अल्लाह और उसके रसूल की बात ये है कि कुरान के हदीस के अंदर बताया जाता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इश्तकतिन नारु इला रब्बिहा, जहन्नम ने अल्लाह से शिकायत की, आकुलु बादी बादहा, कि बाज हिस्सा मेरा अपने बाज हिस्से को खा रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फजाला लहा नफ्सैन, उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दो सांसें लेने की इजाजत दी, अम्मन अम्मा नफ्सुहा फिशिता, यानी गर्मी ठंडी के मौसम में एक सांस लेता है जहन्नम और गर्मा के मौसम में एक सांस लेता है जहन्नम, फअम्मा नफ्सुहा फिशिता फजम हरीर, जब गर्मी के मौसम में ठंडी के मौसम में जब सांस जहन्नम लेती है तो ठंडे का माहौल पैदा हो जाता है, वअम्मा नफ्सुहा फिस्सैफी फसमूमुन रवाहु तिर्मिज़ी, फसमूम यानी गर्मी, शिद्दत की गर्मी। एक और हदीस में आता है कि जब तुम ठंडक महसूस करते हो तो जहन्नम सांस लेती है, जहन्नम सांस लेने की वजह से तुम ज्यादा ठंडक महसूस करते हो, और जहन्नम सांस छोड़ती है तो उसकी गर्माहट लोगों को महसूस होती है, लोग उसकी गर्मपन को महसूस करते हैं, फील करते हैं, उसकी गर्मी की वजह से दुनिया का माहौल, कायनात का माहौल एक तरह से गर्म बन जाता है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही हदीस है, मुसनद अहमद की दूसरी हदीस में पढ़ा, पहली हदीस तिर्मिजी की हदीस पढ़ा, सही हदीस है। मेरे दीनी भाइयों, ये असल बात है कि जहन्नम की वजह से ये गर्मी और सर्दी का मौसम हमारे बीच में आता है। हम सुनते हैं और लोगों को बोलते भी हैं कि मौसम तीन तरह का या चार तरह का या छह तरह का है, मौसम सिर्फ दो है। कुरान और हदीस की रोशनी में इमाम अल्बानी अलैहि रहमा के एक शागिर्द हैं, इमाम मालिक अलैहि रहमा की नकल करते हुए कहते हैं कि इमाम मालिक अलैहि रहमा फरमाते हैं कि लीला फी कुरैश इला फीहिम रहलत अश्शिताइ वस्सैफ, कुरैश सफर करते हैं, सफर से वो मानूस हो गए हैं, मक्के के माहौल में जब गर्म माहौल पैदा होता है तो निसर के लिए सफर करते हैं, मक्के का माहौल जब ठंडा होता है तो मुल्क शाम की तरफ सफर करते हैं, तो गोया सफर दो हैं, एक शिता एक अस्वैब, शिता बोले तो ठंडी और अस्वैब बोले तो गर्मी। अब इसमें पतझड़ का मौसम, बारिश का मौसम इसी में आ जाते हैं। तो ये लोगों का कहना और कुरान और हदीस की रोशनी में ये कहना उलमाए दीन का, उलमाए सलफ का, कि मौसम दो ही होते हैं। फिलहाल गर्मी के मौसम में मुझे और आपको किन बातों को याद रखना है और किन बातों को अपनाना है और क्या हमारे ऊपर जिम्मेदारियां बनती हैं, इस्लामी तालीमात इसके रोशनी में क्या बताते हैं, ये आज हमें मुकम्मल इंशाल्लाह सुनेंगे। सबसे पहली बात ये कि दिन का आना जाना, रात का आना जाना, ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन का, अल्लाह रब्बुल आलमीन का निजाम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक अदल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी मर्जी चलाता है, जैसा कि अल्लाह ने सूरह फुरकान में आखिरी आयतों में रहमान के बंदों का तस्किरा करते हुए अल्लाह ने फरमाया, वहुवल्लज़ी जअला लैल वन्नहार खिल्फतन लिमन अराद अन यज़क्कर औ अराद शुकूर, अल्लाह फरमाते हैं वही है जो रात को और दिन को बनाया, जो एक के पीछे एक आते और जाते हैं, और ये उन लोगों के लिए नसीहत है जो नसीहत कर हासिल करने का इरादा करते हैं और शुक्रगुजारने का इरादा करते हैं। देखो मेरे भाइयों, एक सबक है मेरे और आपके लिए अपने दिलों को नरम बनाने का, जन्नत में दाखिल होने वाले दिलों को बनाने वाले वो लोग हैं जो नसीहत को हासिल करते हैं, और रहमान के बंदे बनने वाले जो अपने दिल को मौन करते हैं और शुक्रगुजारी की जिंदगी गुजारते हैं, ऐसे लोगों का तस्किरा अल्लाह फरमा रहा, रहमान के बंदों का तस्किरा अल्लाह फरमा रहा। उससे पहले यह आयत अल्लाह ने फरमा दिया, शुक्र हासिल करना चाहते हो या जिक्र यानी नसीहत हासिल करना चाहते हो तो इसको समझो, रात और दिन का आना जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का अपना निजाम, वो अल्लाह चलाता है, वो अल्लाह पैदा किया है। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहिमहुल्लाह बयान करते हैं, युकल्लिबुल्लाहुल लैल वन नहार, युकल्लिबुल्लाहुल लैल वन नहार, इन फी ज़ालिका लइबरतन लिउलिल अबसार, के दिन का आना और रात का जाना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अकलमंदों के लिए एक इबरत अल्लाह ने रखा है। अकलमंद लोग जो ये सोचते हैं कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानियां हैं और ये कुदरतें, ये समझते हैं अकलमंद लोग, अल्लाह रब्बुल आलमीन का बयान। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि देखो, दिनों को और रातों को अल्लाह ने बनाया, इसमें अपना अपना काम तुम करो। क्या माना है अपना अपना काम तुम करो? रात को अल्लाह ने वजाल लैल लिबास, अल्लाह ने फरमाया कि हमने
रात को लिबास बनाया, मतलब सोना है। वजाल नहार माशाल्लाह ने फरमाया कि दिन को हमने कमाई का जरिया बनाया, तो दिन में कमाना है रात में सोना है, हमारे पास उल्टा निजाम चलता है, रात में हम जागते नहीं दिन में सोते। मेरे भाइयों ये उल्टा निजाम अगर चले तो हमारे काम भी उल्टे हो जाएंगे, हमारा सीधा काम होने के बजाय हमारे ऊपर उल्टे दिन आ जाएंगे। इससे हमें बचना चाहिए, डरना चाहिए। दिनों को रातों को अल्लाह ने जिस जिस के लिए बनाया है हम भी उसके लिए इस्तेमाल करें। अगर उसका इस्तेमाल सही ना हो तो निजाम हमारा दरहम बरहम हो जाएगा, हमारे अय्याम बदल जाएंगे। बहरहाल मेरे भाइयों इन गर्मी के दिनों में मुझे और आपको बहुत सारी नेमतों का एहसास होता है, नेमतों की सीख हमारे मिलती है। नेमत कौन सी नेमत? गर्मी का नेमत है। गर्मी में जो शिद्दत है, जो तकलीफ है, ज्यादा देर आदमी नहीं खड़ा हो सकता, ज्यादा देर आदमी को चलना बर्दाश्त नहीं होता, चाहे चप्पल भी पहना हो, छतरी भी लेके चले, मगर गर्मी उसे बर्दाश्त नहीं होगी। ये याद दिलाती है जहन्नम की। अभी मैंने आपके सामने हदीस पढ़ी, जहन्नम की याद दिलाती है मेरे भाइयों, हमें तकलीफ को थोड़ा बर्दाश्त करना पड़ेगा ताकि हम एहसास करें उस जलती जहन्नम को, ताकि हम एहसास करें उस हशर के मैदान की हौलाकियों को, जहां पर सूरज 3 मील के फासले पर खड़ा होगा, जहां पर सूरज हमारे सरों के ऊपर खड़ा होगा। हशर के मैदान में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आदमी बढ़ना कपड़ों के बगैर और चप्पल के बगैर भी खड़ा रहेगा। चप्पल का भी तस्करा है हदीस में कि उसको चप्पल में नहीं पहनाया जाएगा, मतलब ये कि सूरज इतना करीब है और आदमी अपने अपने आमाल की वजह से पसीनों में डूबा होगा, पसीनों में डूबा होगा। एहसास करें मेरे भाई, तकलीफों को बर्दाश्त करें, इस तकलीफ में हम जहन्नम को याद करें और जहन्नम से बचने की फिक्र करें। जहन्नम से कौन सी चीजें बचाती हैं उन कामों को हमें करते रहें, कौन सी चीजें जहन्नम में ले जाती हैं उससे डरते रहें और बचते रहें। ये हमें सबसे पहली नेमत है कि तकलीफ में एहसास बहुत अजीब चीज होती है, ये जहन्नम से बचने का एहसास। दूसरा जहन्नम ये सलफ़े सालिहीन, देखो सहाबा इकराम खास तौर से जंग तबूक का तस्करा आपने सुना है, जंग तबूक बहुत दूर का फासला, 700 किलोमीटर दूर चलना है, वहां पे घोड़े और इस तरह की प्लेन वगैरह, इस तरह की सवारियां मौजूद नहीं थी जैसे आज हमारे पास है, एडवांस तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं था उस टाइम पे, जैसा आज हम देख रहे वैसा वहां पे कोई सहूलतें नहीं थी, वो लोग चल चल कर जाना पड़ता था। और सहाबा के बारे में आता है मेरे भाइयों, धूप की चिलचिलाती गर्मी की वजह से पांव फट चुके थे सहाबा के, पांव में से खून आता था सहाबा को, अंगूठे फूट पड़ते थे, पैरों में वर्म आ जाता था चल चल कर धूप की चिलचिलाहट की वजह से, और ये जो तकलीफ बर्दाश्त करना पड़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलमे को ऐलान करने के लिए, जब उनके लिए बहुत सख्त जरूरत थी कि तबूक के मौके पर पहुंचना, तमाम सहाबा के लिए सब सहाबा सुभान अल्लाह लब्बैक व सादा कहते हुए निकल पड़े। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बात पर तमाम सहाबा मर मिटने वाले थे। यहां एक बात गौर करने की, मौसम हमारे लिए बहाना नहीं बनना है नेकियां करने के लिए, एक बहुत बड़ा सबक है मेरे भाइयों। धूप की गर्मी को बर्दाश्त न करते हुए बहुत सारे लोग घरों में नमाज पढ़ लेते हैं। नमाज नेकी का काम, जब आपके लिए वाजिब और जरूरी है तो आपको निकलना पड़ेगा। ठंडी की वजह से आदमी सो लेता है, फजर की नमाज को चट कर देता है, गर्मा का मौसम आ गया तो दोपहर और असर की नमाज को चट कर देते हैं, जोहर और असर की नमाजों को। ऐसा ना हो, ये वाकियात हमें सबक दे रहे हैं, ये वाकियात हमें झिझोड़ कर बता रहे हैं कि सहाबा को खून आता था, तकलीफ इतनी होती थी कि पानी खत्म हो जाने के बाद हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के अल्लाह के नबी से पूछते हैं, अल्लाह के नबी क्या हम औंठों को ज़बह करें? क्यों ज़बह करना है? खाने के लिए? खाने के लिए नहीं, ऊंटों के अंदर जो थैली होती है पानी की, एक्स्ट्रा जो स्टोरेज करके रखता है ऊंट, वो पानी पीने के लिए। पानी खत्म हो चुका है हमारे पास, जानवर भी भूखे पैसे हो गए ही, अल्लाह के नबी आप इजाजत दें हम ऊंटों के अंदर की थैली को निकाल लें। कैसा कैसा माहौल पैदा होता था। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, अल्लाह के नबी आप दुआ करें, अल्लाह आपकी दुआ को कबूल करेगा, हमारे ऊपर बारिश रहमत नाजिल फरमाएगा। हुआ ऐसे ही, अल्लाह के नबी दुआ करते हैं, बारिश नाजिल होती है। मेरे भाइयों मैं ये बताना चाह रहा हूं कि तकलीफें देखो कैसी होती थी, इन तकलीफों में नेमतों का एहसास हमें करना है। सबसे बड़ी नेमत यह है कि इबरत हासिल करें, इबरत को हासिल करें, इबरत पकड़ने के बजाय हम ठंडे ठंडे रह जाएं, एसी डाल के घरों में बैठ जाएं, जहां आराम है वहां सो जाएं और बाहर ना निकले, नेकी का नाम ना ले, ऐसे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों के लिए
वईदे सुनाइए। ऐसे सुस्त और गाफिल लोगों के लिए अल्लाह ताला ने सख्त अजाब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तैयार करके रखा है। ऐसे कामों से हमें बचना चाहिए। ये पहली बात थी जो बहुत बड़ा फायदा, यानी बहुत बड़ा पैगाम कि इन गर्मी के दिनों में हम ये एहसास करें जहन्नम से बचने की। दूसरी बात, साया। साये की एक बड़ी नेमत मालूम होती है इस्लाम के अंदर नमाज के ताल्लुक से। ये घड़ी, ये वाच आने से पहले सहाबा इकराम और सलफे सालिहीन में साये को देखते थे। सूरज जब निकलता, सूरज की गर्मी थोड़ी महसूस होती, जो जानवर के बच्चे को तकलीफ होती थी उस टाइम पे इशराक का वक्त शुरू होता है। साये के जरिए से वो पहचानते थे कि हमारा जो साया है जरा ढल गया, हमारा साया सूरज बीचों बीच है, सूरज की वजह से जो साया हमारा बन रहा है, हमारा जो साया ढलता है जोहर का वक्त शुरू हो रहा है। हमारा साया जब बन रहा है, नजर आ रहा है हमारा साया, साया नजर नहीं आ रहा, नमाज हराम है। मतलब है कि सूरज बीचों बीच है तो नमाज आपको नहीं पढ़नी चाहिए। जब सूरज थोड़ा ढला है तो आपका साया बन रहा है, नमाज शुरू हो रहा है, नमाज का वक्त शुरू हो रहा है जोहर का। आपका एक कद बन रहा है, आपका जो कद है, जो हाइट है, उतने हाइट के बराबर साया बन रहा है, असर का वक्त शुरू हो रहा है। और ये साया डबल हो रहा है, असर का वक्त की इंतहा है, यानी मगरिब का वक्त करीब है। ये सब सायों से और सूरज से लोग वक्त को मालूम करते थे। और मेरे भाइयों, साया देखो जरा, ये पहाड़ों का साया, ये बादलों का साया, ये घरों का साया, ये साये अगर ना होते तो सोचो क्या आलम हमारा बनता, क्या हालत हमारी हो जाती थी। ये गर्मी की जो तपिश है, गर्मी की सख्ती है, वो सख्ती को आदमी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। ये सायों की भी बड़ी नेमत मालूम होती है। सायों को ढूंढेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श के अपने अपने अल्लाह रब्बुल आलमीन हशर के मैदान में अपने सात साए अल्लाह का फरमाए, सेवन ऐसे साए अल्लाह देगा। सुभान अल्लाह, उन सायों को ढूंढने वाले सलफ सालिहीन, उन सायों को ढूंढने वाले ये उलमाए दीन, अइमाए दीन, नेक और सालिहीन तलाश करते हैं नेकियों को, ताकि अल्लाह का साया हम हासिल करें। अल्लाह हम सबको अता फरमाए, आमीन मेरे भाइयों। तो ये साये की भी बड़ी अजीम अजमत मालूम होती है। धूप के दिनों में दौड़ता है आदमी, गर्मी को बर्दाश्त ना करके साये में जाने की कोशिश करता है। तीसरी अजीम नेमत हमें, जिसका इल्म हमें होता है, जिसका एहसास हमें होता है, वो पानी। पानी मेरे भाइयों, कुल अरायतुम इन असबहा माउकुम गौरा फमन यातीकुम बिमाइन मईन। आज साइंस कहती है कि धूप जब ज्यादा होती है, सूरज जब ज्यादा गर्मी और पेश करती है, तो पानी अंदर जा रहा है, पानी अंदर जा रहा है। लोगों का आज भी हमारे बीच में कहना है ना, इस महीने में अगर बारिश ना हुई, ये महीने के अंदर अंदर पानी ना पड़ा, तो ऐसा आलम हमारे को देखने को मिलेगा कि पानी की कहत हो जाएगी, पानी नहीं मिलेगा। इस तरह की बातें, पानी अंदर जाने की वजह से बोरवेल पे पानी खींच नहीं पा रहा, इस तरह की बातें हम सुनते हैं। अल्लाह यहां सवाल करते हैं, भला बताओ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पानी को अंदर ले ले, कौन है तुम में से कि वो पानी को निकाले। मेरे भाइयों, पानी, पानी का तस्किरा आता है। इस्लाम हमें यह तालीम देता है कि इसराफ से बचो, इसराफ करने से बचो। हजरत साद रज़ी अल्लाह अन्हु पानी भेजा, जब इस्तेमाल कर रहे थे, अल्लाह के नबी ने फरमाया, ला तसरफ या साद, ला तसरफ फिल मा या साद, ऐ साद पानी में इस कदर इसराफ ना करो। अगरचे के तुम वे इन कुंता फिल जार अल बहर, यानी समंदर का या नहर का बहता हुआ पानी भी तुम्हारे पास है, बहते हुए नहर के पास भी तुम हो, तो तुम पानी को इस तरह से इसराफ ना करो, यानी फजूल खर्ची, बेकार पानी को न बहाओ। एक बहुत बड़ा पैगाम है पानी के सिलसिले में। अल्लाह के नबी खुद अमल करके दिखाते थे, वजू अल्लाह के नबी करते थे कितने पानी में, हम नल छोड़ देते हैं कितना पानी जा रहा है हमें एहसास ही नहीं, नल खुला है जा रहा है पानी, हम बातें करने में मगन हो जाते हैं, फोन में बिजी हो जाते हैं। अरे भाइयों, पानी का भी हिसाब होगा। ये नेमत है पानी, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की दी हुई इस नेमत की कदर हम करें। पानी जिनको नहीं मिल रहा उनको पूछो कि पानी की क्या नेमत है, दूर दूर जाके लेकर आना पड़ता था पानी पुराने जमाने में। बड़े लोगों को पूछो पानी की किस कदर उस वक्त नेमत, और उस वक्त कितना एहसास करते थे पानी के सिलसिले में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज के माप के हिसाब से अगर देखें तो पौना लीटर अल्लाह के नबी वजू बनाने के लिए इस्तेमाल करते थे, पौना लीटर, 3.5 लीटर अल्लाह के नबी वजू करने के लिए इस्तेमाल करते थे। हम साबुन लगाए, शैंपू लगाए, पानी ऐसा बहाए कि बकेटों बकेटे हमारे खत्म होते। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता के दिखाए, आज के माप के हिसाब से 3.5 लीटर पानी नहाने के लिए, गुस्ल करने के लिए। हम लाजिम समझते हैं 3 बार 4 बार साबुन लगाने। मेरे भाइयों, जितना जरूरत है उतना इस्तेमाल करो, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है। जितना तुम्हारी इस्तेआत है
से अल्लाह से डरो, अल्लाह की खशियत को पैदा करो, अल्लाह से डरते रहो, वैसे ही हम नेमतों के इस्तेमाल पे भी हमें अपने आप को लगाना चाहिए। ये बहुत बड़ी बात है कि पानी का एहसास भी होगा। ये तीन नेमत मैं आपके सामने जिक्र करा, गर्मी के दिनों में हमें इन बातों को याद करना है, परखना है कि क्या हमारे अंदर ये मौजूद है नहीं, जहन्नम से बचने का डर और ये नेमत साया और पानी, इसकी कदर हम करते ही आए। अब रही बात गर्मी की सख्ती से बचने के लिए, कुछ ऐसे भी तालीमात हैं इस्लाम के अंदर, जैसे असलाफ का कहना, सलफ सालिहीन का कहना कि पेट के ऊपर एरंडी का तेल लगाएं ताकि आदमी गर्मी की तपिश से, उसके भूख से होने वाले तकलीफों से आदमी बच सके, और ठंडी चीजों को खाएं। ठंडी चीजें देखो, अल्लाह ताला खुद कुदरत का निजाम देखो कैसा है। गर्मी के दिन जब शुरू होते हैं तो कुछ फल पैदा होते हैं, तरबूज पानी का फल है, पानी से भरा हुआ, कैसा अजीब निजाम है देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन का। तरबूज अल्लाह इन्हीं गर्मी के दिनों में पैदा करता है, और कई कई किस्म के फल, ड्राई फ्रूट्स है, खजूर है, ये खजूर को भी धूप की तपिश होनी चाहिए वरना खजूर नहीं पकेगा। यानी खजूर, ये जितने भी चीजें हैं, बहुत सारे ऐसे फल हैं जिनको इस्तेमाल करे आदमी ताकि गर्मी की तपिश से बच सके, गर्मी की सख्ती से आदमी बच सके। और इसी तरह ये जो नेमतें हैं, और इसी तरह गर्मी की सख्ती से बचने वाले जो चीजें हैं वो आदमी इस्तेमाल करे, ये इस्लाम भी हुक्म देता है, ताकि बड़ी बड़ी बीमारियों से आदमी बच जाए। उसके बाद मेरे भाइयों, गर्मी के दिनों में खास तौर से हम ये देखते हैं कि हमारे बच्चों को जो छुट्टी मिलती है, एक लंबी छुट्टी मिलती है। माँ बाप की जिम्मेदारी है कि मौके को गनीमत जाने, मौके को गनीमत जानते हुए दीन के लिए उनको वक्फ करें, दीनी क्लासेस के लिए या कोर्स जहां भी चलता है ऐसे कोर्स में उनको शामिल करें ताकि वो दीन हासिल करें। आम दिनों में तो स्कूल, ट्यूशन, फिर ट्यूशन, फिर ट्यूशन, फिर ट्यूशन, अरे मार देते थे बच्चों को। जब भी बच्चों को बोला जाता कि पढ़ने क्यों नहीं आते मतलब को, तो बोलते ट्यूशन है। अच्छी बात है, इन दिनों में तो सही, इन दिनों में तो सही मेरे भाइयों, गनीमत जानकर अपने बच्चों को लगाए मस्जिद के हवाले, मकतब के हवाले, या ऐसे उलमा के ट्यूशन के हवाले लगाए ताकि वो दीन सीखने वाले बने, दीन उनके पास कुछ ना कुछ हिस्सा हमारा बने। ये एक निजाम हमारे ऊपर होने चाहिए। बच्चों की तरबियत के सिलसिले में बहुत बातें हैं, इंशाअल्लाह अगले जुमे में हम सुनेंगे। रही बात एक और आखिरी बात के, बातें ना करो मेरे भाई, बातें नहीं करना छोटे बच्चे, मस्जिद में ही हम लोग सामने आ जाओ, ऐसे बैठे नहीं कि आए बस जहां जगह मिल गई वहां बैठ गए। मेरे भाई अल्लाह का घर है, जुमा के मौके पर ऐसा होता कि सब खरीब हो जाएं, मिंबर के खरीब हो जाएं, ज्यादा सब सामने आ जाओ, उठो मेरे भाई सामने आओ। तीन तीन बार बोलना पड़ रहा, अल्लाह रहम फरमाए हम लोग। तो आखिरी बात मेरे भाइयों, बहुत अहम बात है मेरे और आपके लिए, बातें नहीं करना, मेरे और आपके लिए बहुत अहम बात, तीसरी बात यह है कि अभी 13 तारीख को जो इलेक्शन के दिन है, वोट देने का हक है, तो इस सिलसिले में भी हमें याद रखना है कि वोट ये ऐसी चीज है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक आयत फरमाया, मैं यशफा शफाअतन हसनत यकुल लहू नसीबुन मिन्हा व मैं यशफा शफाअतन सय्यत यकुल लहू किफ्लुन मिन्हा। अल्लाह ताला का फरमान है कि वोट का माना सपोर्ट करना है, वोट का माना सपोर्ट करना है। उससे पहला सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये कि हम यहाँ के रहने वाले बाशिंदे हैं, ये बड़ी अलामत है वोट, वोट यहाँ हम रहने वाले लोग हैं, यहाँ के हम बाशिंदे हैं बोलने के लिए एक अलामती कार्ड है, ये अलामती शनाख्ती कार्ड है, तो इस कार्ड को हम पहले इस्तेमाल करें, अपने पास रखें। दूसरी बात यह कि हरेक को देना चाहिए, हरेक को देना चाहिए, क्यों? इसलिए कि एक सपोर्ट है, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं यशफा शफातन हसनत यकुल लहू नसीबुन मिन्हा। जो भी आदमी किसी का रिकमेंड करता है, शफा बोले तो सिफारिश करना या उसके सपोर्ट में ठहरा ठहरना, तो ऐसा कोई भी ठहरता है अच्छी बात की तरफ ठहरता है तो अल्लाह उसको अच्छी बात का सवाब जरूर देता है। जो आदमी बुरी बात का सपोर्ट करता है, बुरी बात के साथ ठहरता है, उसके हक में उसका हिस्सा उसको जरूर मिलेगा। ये आयत को सामने रखते हुए उलमाए दीन ने ये कहा कि वोट देना हम में से हर एक को लाजिम है, हर एक के लिए जरूरी और वाजिब है। बहुत सारे लोग वोट को चुराते ही, दूसरों का वोट देते ही, यानी चोरी और धोखे और दगाबाजी के काम बहुत करते हैं, तो ऐसे कामों से हमें बचना है। हम अपना वोट दें, हमारा हक है कि हम अपना वोट ले जाकर दें, और हमारे अपने घर की औरतों को भी लेकर साथ में ले जाएं और वोट दिलवाएं, और बाकायदा हर एक
काम करते रहे तो यहाँ के बाशिंदे रहने के बावजूद दूसरे नंबर यानी दूसरे दर्जे के हो जाएंगे, जैसा कि आसाम और बर्मा में मुसलमानों के साथ हुआ। आसाम और बर्मा में जो भी हालात हमें देखे और सुने, ऐसे ही हालात ना अल्लाह ना करे यहाँ भी आ जाए, ऐसा ना हो तो मेरे भाइयों, अब तक बहुत सारे इलेक्शन आप देख चुके हैं, बहुत सारे वोट आप दे चुके हैं, मगर इस बार का बहुत सारे लोगों का ये कहना, तजुर्बेकार लोगों का ये कहना कि इस बार आपको जरूरी है कि आप टूर को डाले हैं 13 तारीख को, तो आप रिजेक्ट करें। उमरा जाने का प्लान आपका है तो खत्म करें उसको, पहले वोट देने के लिए आप तैयार हो जाएं। और ये वोट ऐसा है कि इसकी अहमियत इतनी है कि पिछले कल के दिनों में मुसलमानों को कुचलने, मुसलमानों की मस्जिदों को और घरों को बुलडोजर पावर लाने, उनके ऊपर लाकर उनको मुनहदिम करने की जो बातें करते थे, वो भी आपके पास आएंगे, खिगाएंगे, वो भी आपके पास आके भीख मांगेंगे, हम देख रहे हैं आज भी। तो ऐसा इतनी अहमियत वाली चीज है ये वोट, इसलिए हम लोगों को चाहिए कि इसका सही इस्तेमाल करें और ऐसे आदमी का सपोर्ट हम दें, ऐसे आदमी को हम मुंतखब करें, ताकि इज्तमाइयत के साथ तमाम लोग मिलकर ऐसे लीडर को हम मुंतखब करें, ताकि वो हमारे दीन को, यहाँ रहने वाले तमाम लोगों की हिफाजत को वो जानता हो और बाकायदा लोगों का सपोर्ट करता हो। खास में मुसलमानों की बात नहीं कर रहा हूँ, तमाम लोगों की, यानी हम लोग जहां पर यहाँ जीते हैं, सब लोगों की हिफाजत का और वहां के लोगों की मदद का वो ख्याल करने वाला लीडर अगर है तो उसके सपोर्ट में हम लोगों को खड़े होना चाहिए। हिंदू मुस्लिम की लड़ाई लड़ाने वाले और फूट डालने वाले, बगावतें और टूट फोट करने वाले ऐसे लोगों को जो भी मिले ही, ऐसे मिलने वालों को भी हम दूर रखेंगे, ऐसे लोगों का विरोध हम करेंगे, ऐसे लोगों के खिलाफ हम खड़े हो जाएंगे और ऐसे आदमी के सपोर्ट में हम खड़े जो हमारे हमारी बातें सुनता हो, हमारी बातों का ख्याल करता हो। बहरहाल मेरे भाइयों, खुलासा यही है कि आज मैं जो बातें आपके सामने रखा हूं कि गर्मी के दिनों में, खासतौर से इन दिनों में आने वाले दिन जो वोट के दिन भी है, इलेक्शन के दिन भी है, इन दिनों में हम अपने आप को किस तरह से खड़े होना है, हम तमाम को किस तरह से मुत्तहिद होके एक जहती के साथ, इस्तेमाइयत के साथ काम करना है, उसके बारे में भी ख्याल करना है। और साथ में बच्चों को और बच्चियों की तालीम के सिलसिले में भी हमें फिक्रमंद होना है कि ये गर्मी की छुट्टियों में हम बेहतरीन इस्तेमाल हम करें अपने बच्चों के सिलसिले में, और खुद अपने आप के बारे में भी, अपने औलाद के बारे में भी, गर्मी की सख्ती से बचने के लिए क्या जरूरियात है उसको भी हम इस्तेमाल करें, और साथ में क्या इबरतें हम हासिल कर सकते हैं उसको भी हम याद रखें। अल्लाह से दुआ करता हूँ, रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों के गुनाहों को माफ फरमा, ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों को जो भी नेकियां हम कबूल किए हैं, अल्लाह कबूलियत का शर्फ अता फरमा, ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों को जिस तरह हमें मिलजुल कर बैठने की तूने तौफीक दी है, अल्लाह जन्नत में दाखिल होने की तौफीक अता फरमा, ऐ अल्लाह हम तमाम लोगों को इत्तेहाद और इत्तेफाक की तौफीक नसीब फरमा, हमारे दिलों में आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा, ऐ अल्लाह इस्लाम की ईमान की मिठास हमारे दिलों में पैदा फरमा, नेकियों को कसरत से करते रहने की तौफीक अता फरमा, ऐ अल्लाह मौसम का बहाना बनाते हुए अल्लाह नेकियों से पीछे रहने वालों में हमें शुमार ना फरमा, ऐ अल्लाह हमें कसरत से नेकियां, ज्यादा से ज्यादा नेकियां करने की तौफीक अता फरमा, सेहत और तंदुरुस्ती को गनीमत जानकर ज्यादा से ज्यादा इबादतें करने की तौफीक दे, ऐ अल्लाह जो भी हमें बीमार हाल हैं शिफा आजला नसीब फरमा, ऐ अल्लाह जो भी बीमारी से लड़ रहे हैं अल्लाह उनको जल्द से जल्द पुरानी हालत में यानी सेहत की हालत में लौटा दे, ऐ अल्लाह जो भी रोग ईमान की हालत में वफात पाए हैं अल्लाह सबकी मगफिरत अता फरमा, ऐ अल्लाह हमारे वालिदैन को जन्नत नसीब फरमा, ऐ अल्लाह वालिदैन को ऊपर उन रहम व करम का मामला फरमा जिस तरह उन्होंने हमारे ऊपर बचपन में रहम किया था, ऐ अल्लाह हमें उनके हक में कसर से दुआएं करने की तौफीक दे, रब्बिर हममा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ अल्लाह हमें जहन्नम से बचने वाली जो दुआएं हैं उसको भी कसर से पढ़ते रहने की तौफीक दे, रब्बना सिर्फ अन्ना अदाब जहन्नम इन अदाबहा काना गरामा, ऐ अल्लाह हम तमाम को तेरे रहमान के बंदों की जो सिफतें हैं अल्लाह, तेरे जो खास बंदे हैं ऐसे खास बंदों में हमारा शुमार अता फरमा, ऐ अल्लाह जहां जहां भी मुसलमान मजलूम है उनकी गरीब मदद अता फरमा, फलस्तीन बर्मा आसाम जहां जहां भी अल्लाह मुसलमान पीछे जा रहे हैं अल्लाह, फरिश्तों की जरिए से तूने बदर में मदद की थी अल्लाह, ऐसे ही उनकी मदद अता फरमा, ऐ अल्लाह दुश्मनों के लिए तू काफी हो जा, अल्लाहुम्मा अलैका बिल यहूद, ऐ अल्लाह दुश्मनों और यहूदियों के लिए तू काफी हो जा, या तो उनको हिदायत दे या तू सफाई हस्ती कर दे, ऐ अल्लाह हम तमाम मुसलमानों को इस्लाम को आम करने वाला बना, दावत अल्लाह को कसरत से फैलाने वाला बना, इस्लाम को चहारदान आलम में ले जाकर उसका हक अदा करने वाला हम सबको बना, ऐ अल्लाह हम सबको दीन का खादिम बना, जब तक जिंदा रहे ईमान की साबित कदम अता फरमा, जब मौत दे तो ईमान और इस्लाम की हालत में मौत अता फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन, बारकल्लाहु बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अल मजीद व नफअना व इय्याकुम मिन अल